भोपाल से खबर है, जहां मानसून को लेकर एक्शन में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव। अधिकारियों के साथ सीएम मोहन यादव ने की बैठक और जनता और किसानों को नहीं हो परेशानी। मोहन यादव ने कहा 36 जलाशयों में पानी की भारी किल्लत है। सीएम यादव ने कम पानी वाली फसलों पर दिया फोकस। कम बारिश से बांधों में सिर्फ 49% पानी। बाढ़ से निपटने के लिए कंट्रोल रूम रहेंगे 24 घंटे अलर्ट। बाढ़ अतिवृष्टि से फसल बर्बाद हुई तो होगा सर्वे। आपदा से निपटने के लिए हर जिले में पर्याप्त दवाओं का रहेगा स्टॉक। सिंचाई के लिए नहीं होगी बिजली कटौती। बारिश से टूटी सड़कें होंगी तुरंत दुरुस्त, सीएम मोहन यादव ने कहा। एक्शन में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव। यह बड़ी जानकारी। आपदा से निपटने के लिए हर जिले में पर्याप्त दवाओं। सिंचाई के लिए नहीं होगी बिजली कटौती। मॉनसून को लेकर एक्शन में सीएम डॉक्टर मोहन यादव। जनता और किसानों को नहीं हो परेशानी।